आज सुबह ही सुबह एक ऑर्डर आया, मैंने जल्दी जल्दी दुकान खोली और ऑर्डर में लगे। मैंने अमूमन एक बात का अंदाजा लगाया है, 20 किलो चावल और उसमें शामिल होने वाले मसाले जात, मिसाल के तौर पे टमाटर और आलू जो बिरयानी में डलने से बिरयानी के जायके को बढ़ा देते हैं। 20 किलो चावल उबलने और तैयार होने के बाद जब उसमें आलू और मसाले जात के साथ चिकन भी शामिल की जाए, धनिया और पुदीना भी लगाया, इस तरह की देगों में जब 20 किलो चावल डिवाइड किया जाता है तो अमूमन 3 ही देगे बनती हैं, क्योंकि चावल बनने के बाद काफी फूल जाता है। अगर यही वजन किसी दूसरी जगह से बनवाया जाए तो 2 देगों में किस तरह से उसको डिवाइड करते हैं, मुझे ये बात आज तक समझ नहीं आई है। अगर आप में से किसी को मालूम है तो कमेंट में जरूर बताएं।